गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, नाउ द नेक्स्ट प्रैक्टिकल इज हाफ डिफ्लेक्शन मैथड. इन हाफ डिफ्लेक्शन मैथड, फर्स्ट ऑफ ऑल दिस इज अ डायग्राम हाउ टू कनेक्ट द ऑपरेटर्स. द नेगेटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी इज कनेक्टेड टू द वन एंड ऑफ द रेजिस्टेंस बॉक्स. द अदर एंड ऑफ द रेजिस्टेंस बॉक्स, एक्चुअली दिस रेजिस्टेंस बॉक्स इज हायर रेजिस्टेंस बॉक्स हूज रेजिस्टेंस मे बी 10,000, 5,000, 2,000 रेंज में लाई करेगी. The second end of the resistance box is connected to the galvanometer. The galvanometer is then connected to the one-way key. Then the key is further connected to the positive terminal of the battery. First of all, you all have to connect the series connection and then parallel connection. This is a series connection. Then you have to connect the parallel connection. Again, in series connection, one end of the negative end of the battery is actually connected to the resistance box, higher resistance box. Then the other end is connected to the galvanometer. Then the galvanometer is connected to the key, and the key is connected to the positive terminal of the battery. This is a series connection. Then in parallel connection, we use a shunt. What is a shunt? It is a small resistance box whose resistance not in the range of 10,000 or 5,000. Its range must lies into 500, 1,200, somewhat in this range. The shunt is connected parallel to the resistance box or with galvanometer, and the other end of the shunt is connected to the another one-way key, and the key is further connected with galvanometer. Again, parallel connection में आप shunt लोगे. Shunt is small resistance box जिसकी resistance आपकी है 1,000 से 500 की range में. आप उस resistance box को connect करोगे one end of the galvanometer, और जो अदर एंड है शंट का उसको की के साथ कनेक्ट करोगे. देन की को आप कनेक्ट करोगे अगेन गल्वेनोमीटर के साथ. नाउ इट इज क्लियर. आप में इसमें क्या करना है, टेबल बनाना है. टेबल का फॉर्मेट क्या है, सीरियल नंबर, रेजिस्टेंस. ये रेजिस्टेंस आप किसकी लोगे, हायर रेजिस्टेंस बॉक्स की लोगे. डिफ्लेक्शन में अभी आपको दिखाती हूँ. शंट जो है, जो आपने स्मॉल रेजिस्टेंस बॉक्स से रेजिस्टेंस यूज किया, वो यहाँ लिखोगे. हाफ डिफ्लेक्शन मींस जो यहाँ वैल्यू आएगी एग्जैक्ट उसका हाफ लिखना है यहाँ पर. जी जो है, दैट इज द गल्वेनोमेट्रिक रेजिस्टेंस, आपके गल्वेनोमीटर की कितनी रेजिस्टेंस है. प्रैक्टिकल में आपको फाइंड करना है, टू फाइंड द रेजिस्टेंस ऑफ द गल्वेनोमीटर एज वेल एज द फिगर ऑफ मेरिट. द रेजिस्टेंस ऑफ गल्वेनोमीटर इज डिनोटेड बाय सिंबल कैपिटल जी, विच इज इक्वल टू आर एस डिवाइडेड बाय आर माइनस एस. And K is the figure of merit. The figure of merit is equals to E. What is E? E is the EMF. EMF divided by R plus G. R is the resistance. G is the galvanometric resistance. And what is theta? Theta is the deflection. By calculating all these values, we can calculate the resistance of the galvanometer as well as the figure of merit. Now, we start with the apparatus. Now see carefully, this is a resistance box and this one is the another resistance box. There are two resistance box in this device. This is first resistance box, this is second resistance box. Actually this is shunt and this is higher resistance box. How can we know that? See, agar main yahan se thoda si keys nikalti hu, aapko readings read out ho jayengi. In this resistance box the higher reading is 10,000 and the lowest reading is 1. So this resistance box has higher resistance, so this is known as higher resistance box. Now second one, this one resistance box, agar aap yahan dekhe tab iski resistance kitni hai, higher resistance is 1000, 500 and the smallest one is 1. So this acts as a shunt and the first one acts as a higher resistance box. Now how to connect the apparatus? According to the diagram, if we see towards the diagram, this one, this one, the negative terminal of the battery is connected to the higher resistance box. Now see over here, this is the negative terminal of the battery. This is connected with the higher resistance box. This is higher resistance box, 10,000. It is connected to the higher resistance box over here. Then
The second end of the resistance box is connected to the galvanometer. The second end of the resistance box is connected with the galvanometer. Then, अगर आप डायग्राम में देखें, then the galvanometer is connected to the key. The second end of the galvanometer is connected with the key. Again, अगर हम डायग्राम की तरफ देखें, the key is then connected to the positive terminal of the battery. Now, the next end of the The second end of the galvanometer is connected with the key, and the key is connected to the positive terminal of the battery. Again, see, series connection again हम देखते हैं. Series connection में battery resistance के साथ, resistance galvanometer के साथ, galvanometer key के साथ, key again battery के साथ. 1, 2, 3, 4 apparatus. Again, battery का negative end resistance के साथ, रेजिस्टेंस का एंड गल्वेनोमीटर के साथ, गल्वेनोमीटर का नेक्स्ट एंड की के साथ, दिस वन की एंड द की इज कनेक्टेड विद द पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी. दिस इज द सीरीज कनेक्शन. इज इट क्लियर? अगेन, फोर डिवाइसेस: बैटरी, हायर रेजिस्टेंस बॉक्स, गल्वेनोमीटर and one way key. Now we connect the parallel connection. Now see the diagram. This is your parallel connection. In parallel connection, shunt is connected with the resistance box, either with galvanometer or resistance box. That is up to you. I connected shunt with the resistance box and the other end of the shunt with the key. Now see. Second resistance box is connected to the first one resistance box. This one connection. The second terminal of the resistance shunt box is connected with the key. This is second one key. Now again diagram ki taraf agar hum dekhen, this one. Now the key is connected to the that portion of the wire which is connected with galvanometer and key. Now the second end of the key is connected with that portion which is connected with galvanometer and key. So I connected over here. Don't connect in this plug. अगर आप इस plug में connect करते हो तो आपका connection जो होगा वो revert हो जाएगा, उल्टा पड़ जाएगा. तो मैंने इधर connect किया है. Again parallel combination आपको दिखा रही हूँ. Parallel combination में हमने क्या किया था, shunt, this one is shunt. Shunt is directly connected with the higher resistance box. This is your higher resistance box. It is connected. The other end of the shunt is connected to the key, this one, by this connecting wire. Then the other end of the key is connected with that portion of the galvanometer which is connected with the another key. So I connected over here. This is the connection. Now how to perform the experiment? This is the parallel connection. Parallel connection ko pehle aapko touch nahi karna hai, key ko bahar hi nikal ke rakhna hai. These are the plugs of the keys, this one and this one. आप फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करोगे, प्लग इन करोगे सीरीज वाली की को इनसाइड. क्लियरली विजिबल हो रहा है, दिस इज द सीरीज की. मैंने की को जैसे इंसर्ट किया बेटा, तो आप देख सकते हो गल्वेनोमीटर की तरफ भी देखना है. अगेन मैं प्लग आउट कर रही हूँ. जैसे ही प्लग आउट करूंगी, जैसे ही प्लग इन किया, गल्वेनोमीटर शोज मैक्सिमम रीडिंग, मैक्सिमम डिफ्लेक्शन. अब आपको हायर रेजिस्टेंस बॉक्स में से रेजिस्टेंसेस प्लग आउट करनी है, बाहर निकालनी है. बेटा इतनी रेजिस्टेंसेस बाहर निकालनी है सो दैट द रीडिंग कम्स इन द इवन ऑर्डर. जो आपकी रीडिंग आए वो इवन फैक्टर में आए, ऑड फैक्टर में नहीं आनी चाहिए, क्योंकि द मेथड इज हाफ डिफ्लेक्शन मेथड. अगर मेरी रीडिंग यहाँ आ जाती है से 11, तो उसका हाफ कितना होगा 11 का, दैट कम्स आउट टू बी अप्रॉक्सीमेटली 5.5. तो आपको यहाँ पर 5.5 रीडिंग लेना, ऑब्जर्व करना टफ हो जाएगा. इसलिए आप क्या करोगे रीडिंग्स लेने के लिए, जब आप हायर रेजिस्टेंस बॉक्स में से रेजिस्टेंस प्लग आउट करोगे, तो इस तरीके से प्लग आउट करनी है कि यहाँ रीडिंग जो आए वो इवन में आए. क्लियर? मैं अब आपको लेके बताती हूँ कैसे रीडिंग्स लेनी है.
मैं इस की को उठा के आगे कर देती हूँ क्योंकि रीडिंग देखना इजी हो जाएगी आप सबके लिए। एंड दिस इज द हायर रेजिस्टेंस बॉक्स। अब मुझे लगता है सबको विजिबल है कि दिख रहा है, मैंने की को इंसर्ट किया। देखो जैसे ही मैंने की इंसर्ट की देन द गल्वेनोमीटर शोज मैक्सिमम डिफ्लेक्शन। नाउ अब गल्वेनोमीटर और हायर रेजिस्टेंस बॉक्स में को देखना है आपने क्लियर। फिर मैं रेजिस्टेंस बॉक्स में से रेजिस्टेंस प्लग आउट कर रही हूँ 5000, नो चेंज। 10000 स्मॉल वेरिएशन आए। स्मॉल वेरिएशन आने से नाउ द रीडिंग इज ऑफ द ऑर्डर ऑफ 10। नाउ द लीस्ट काउंट इन दिस गल्वेनोमीटर, व्हाट इज लीस्ट काउंट? द मिनिमम पॉसिबल रीडिंग फ्रॉम 0 टू 10, देयर आर 10 लाइंस, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। अगेन दिखा देती हूँ, 0, दिस इज 0, इसके आगे ये छोटी लाइन 1, दिस इज 2, दिस इज 3, दिस इज 4, 5, 6, 7, 8, 10. So 10 lines is equals to 10 divisions. So 1 line is equals to 1 division. 10 lines 10 reading के बराबर है, 10 microampere के बराबर है. Then 1 line is equals to 1 microampere per division. So अब मुझे reading even में लेनी है. अब मैं reading की अगर तरफ देखूँ तो मेरी reading कितनी आ रही है? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. The reading is 17. स्मॉल वाली लाइन पे आ रही है। अगर नेक्स्ट लाइन पे आ जाएगी तो रीडिंग इज 18। सो मैं एक और प्लग आउट कर रही हूँ हायर रेजिस्टेंस बॉक्स से, देखते हैं कोई वेरिएशन आता है। नाउ मैंने एक और प्लग आउट किया, अब देखते हैं कितनी रीडिंग आ रही है। 10, 11, 12, 13, 14 से स्लाइटली थोड़ा आ गया, थोड़ा और निकालते हैं। 9, मैंने एक और प्लग आउट कर लिया, देखें अगर आप तो मैंने 3 प्लग्स निकाले हैं, दैट इज 500 ओम्स, 2000 ओम्स एंड 10000। सो द टोटल रेजिस्टेंस इज 10000 प्लस 2000 प्लस 500, दैट इज 10200 500। दिस इज द वैल्यू ऑफ आर। द वैल्यू ऑफ आर इज 12,500 ओम्स। बेटा ये रीडिंग मुझे कहाँ से पता चली? जो जो प्लग्स मैंने आउट किए थे उन सभी रेजिस्टेंसेस को मैंने ऐड कर लिया, तो मैंने रीडिंग लिख ली। नाउ गल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन कितनी आ रही है? अगर आप गल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन देखोगे, दैट इज 10, स्मॉल लाइन इज 11, नाउ बिगर लाइन इज 12, स्मॉल लाइन अगेन 13, बिगर लाइन इज 14, नाउ द रीडिंग इज 14। सो डिफ्लेक्शन में हम रीडिंग लिखेंगे 14। अब आता है थीटा बाय 2। अगेन मुझे पता है रीडिंग क्या चाहिए, मुझे अब 7 चाहिए। यहां से डायरेक्टली पता चल रहा है मुझे रीडिंग क्या चाहिए, 7। अगर रीडिंग मुझे 7 चाहिए, अब मुझे शंट में से रेजिस्टेंस निकालनी है इस तरीके से कि रीडिंग मेरी एग्जैक्ट क्या आनी चाहिए, 7। वो आपको खुद प्लग आउट करना है। नाउ अब मैं क्या करूंगी, सेकेंड रेजिस्टेंस बॉक्स, दिस इज नोन एज शंट। अगेन पहले प्लग करूंगी इस की को, जैसे प्लग इन किया आपकी अगेन 0 रीडिंग आ गई। अब आपको क्या करना है, गल्वेनोमीटर में से रीडिंग कितनी चाहिए, 7। अगर आपको 7 रीडिंग चाहिए तो आप यहाँ से प्लग आउट करोगे अपनी रेजिस्टेंसेस। अब देखो मैं रेजिस्टेंसेस पहले कोई एक निकालती हूँ, ये हायर चलेगी ना, देखते हैं कितनी रीडिंग है। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, द रीडिंग इज 8। तो मैं रेजिस्टेंस और निकालती हूँ, ये बढ़ रही है, ये और बढ़ रही है, कम करते हैं रीडिंग, 7 चाहिए। मैंने 20 ओम्स का एक निकाला, देन मैं एक और प्लग आउट करती हूँ, अभी भी इससे कोई वेरिएशन नहीं आया। 50 का निकालते हैं, अभी भी स्मॉल वेरिएशन है। डायरेक्ट मैं अगर 100 का निकालूँ, 50 एंड 100,
50 एंड 100, स्मॉल ज़्यादा, थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है, तो अब मैं 100 का निकाल के रखती हूँ और 20 का इंसर्ट करती हूँ। देन देखते हैं आप कितनी रीडिंग आ रही है। नाउ द रीडिंग इज 9 नॉट 7। अगेन मैं प्लग इन कर रही हूँ, कुछ और वैल्यूज़ निकालते हैं। 50 एंड 20 अगेन, ये भी नहीं आया। 10 मोर, नहीं आया। 5 नहीं आ रहा है। देन अगेन 2 2 1, वन मोर, नाउ यू सी द रीडिंग इज एग्जैक्टली 7। नाउ यू सी द रीडिंग इज एग्जैक्टली 7। मैं पेन से आपको दिखाती हूँ, द रीडिंग इज एग्जैक्टली 7। दिस इज 0, दिस इज 1, दिस इज 2, दिस इज 3, दिस इज 4, दिस इज 5, दिस इज 6, दिस इज 7th लाइन। तो अब आपने गलवैनोमीटर में रीडिंग कितनी लाई? एग्जैक्ट 7। हाउ इट कम्स आउट टू बी 7? अगर आपने शंट में से, रेजिस्टेंस बॉक्स में से, शंट स्मॉलर रेजिस्टेंस बॉक्स, मैंने इतनी सारी कीज प्लग आउट की हैं। बेटा आप कीज खुद प्लग आउट करोगे और वहाँ ऑब्जर्व करना है, आपको पता है अब रीडिंग कितनी चाहिए? 7। तो आप टोटल रेजिस्टेंस मैंने कितनी अटैच किया है? दैट इज 1 + 2, दैट इज 3, 3 + 2 5, 5 + 5 10, 10 + 10 20, 20 + 20 40, 40 + 20 60, 60 and 100, that is 160. So the resistance of shunt is 160. So I write the readings, that is 160. It is also in ohms. Now we know the value of R, S and theta. Now we can calculate the galvanometric resistance. It comes out to be, what is R? R is 12500 divided, multiply by S, the S is 160, divided by 12500 minus 160. Do the calculation. Then what is the figure of merit? In figure of merit, E is the EMF. What is EMF? That is voltage. Voltage आप कहाँ से check करोगे? First of all मैं आपको दिखा देती हूँ, ये जो आपका cell है बेटा, इस cell पे लिखा होता है voltage का। देखो मैंने दो सेल अटैच किए थे, आप सेल को ध्यान से अगर रीड करो जो इस पे लिखी हुई है वर्डिंग्स, तो आपको यहाँ नजर आएगा दिस वन 1.5 वोल्ट। मैं जूम कर देती हूँ, दिस वन 1.5 वोल्ट दिख रहा है बेटा सबको, 1.5 वोल्ट। इफ दिस बैटरी इज 1.5 वोल्ट, अगेन दिस बैटरी इज 1.5, द टोटल इज 3 वोल्ट। तो हमें पता है EMF कितनी आ गई, 3। सो 3 डिवाइडेड बाय थीटा, वट इज थीटा इन द रीडिंग? दैट इज 14, दैट इज 14, ब्रैकेट में रखेंगे R प्लस जी, द R इज 12500 प्लस जी, जी इज दिस वैल्यू। अब मुझे नहीं पता ये वैल्यू कितनी है, मैंने अभी कैलकुलेट नहीं की है, सो आई राइट ओवर हियर एज X प्लस X। दिस इज द मैथड हाउ टू डू द हाफ डिफ्लेक्शन मैथड, एंड इन दिस मैथड वी कैन calculate the value of resistance of galvanometer, this one, and the figure of merit. I think it is clear to all of you. Chalo, second reading lete. To take the second reading, first of all, you have to take out the keys, plugs from the key K1 as well as from key K2, and then insert all the keys of the resistance box, higher resistance box as well as shunt, that is lower resistance box. Where is one more key? Now, how to take the second reading? First of all, I have to insert the key of series, दिस वन। जैसे मैंने प्लग इन किया, गलवैनोमीटर शोज मैक्सिमम डिफ्लेक्शन, देख लीजिए मैंने प्लग आउट किया है तो मिनिमम डिफ्लेक्शन है। जैसे ही प्लग इन करूँगी
मैक्सिमम डिफ्लेक्शन है। अब मुझे अगेन इवन में लाना है, पहले हायर रेजिस्टेंस बॉक्स से निकालेंगे, तो मैंने निकाला 5000, 2000, अब देखते हैं रीडिंग कितनी आ रही है। नाउ द रीडिंग इज 20, दिस इज योर 20, दिस वन इज 20, 21, 22, 23, 24, दिस इज एग्जैक्टली 24, इवन में आ गया मेरा। नाउ द रीडिंग ऑफ थीटा इज 24, रेजिस्टेंसेज जो मैंने प्लग आउट की हैं, यहाँ से पढ़ते हैं, रीड करते हैं, दैट इज 5000 प्लस 2000, इट्स टू बी 7000, 7000। अब मुझे पता है थीटा बाई 2 कितना आना चाहिए, 24 डिवाइडेड बाई 2, दैट इज 12। अब मुझे रीडिंग अगेन 12 चाहिए। अब मैं प्लग इन करूँगी सेकेंड की को, दिस इज योर सेकेंड की, अब इस सेकेंड की को प्लग इन करेंगे। जैसे ही प्लग इन किया, अब मैं शंट में से रेजिस्टेंस निकालूंगी। अब मैं इतनी रेजिस्टेंस निकालनी है, नाउ द रीडिंग कम्स आउट टू बी 12, रीडिंग 12 आनी चाहिए। अगेन मैं निकालते जाती हूँ और फिर रीडिंग्स एक तरफ देखते हैं। ये हायर साइड हो गया, चलो मैंने एक ही रेजिस्टेंस निकाली, दैट इज 200 ओम्स। तो तब हमारी रीडिंग अब आ रही है, दैट कम्स आउट टू बी, दिस इज 10, दिस वन, दिस लाइन इज 10, दिस इज 11, दिस इज 12। तो अभी 14th रीडिंग है, हमें 12 चाहिए, मुझे इस लाइन पे चाहिए। अगेन मैं और कुछ निकालती हूँ, ये आगे जा रहा है फर्दर हायर साइड पे। अगेन प्लग इन करते थे, कुछ और डालते हैं। नाउ अब मैंने दो प्लग्स निकाले, दैट इज 100, दिस वन 150। जब मैंने 150 प्लग निकाला, दैट इज 150, देन द रीडिंग कम्स आउट टू बी एग्जैक्टली 12, दिस इज 10, दिस वन सॉरी, दिस वन रीडिंग इज 10, स्मॉलर लाइन इज 11, दिस वन इज 12। सो द नाउ एग्जैक्ट रीडिंग इज 12, वेन द 12 कम्स आउट टू बी, वेन वी टेक आउट द टू कीज, दैट इज 100 ओम्स एंड 50 ओम्स फ्रॉम द शंट रेजिस्टेंस बॉक्स। सो द टोटल रेजिस्टेंस इज 150, सो आई राइट ओवर हियर एज 150। नाउ द सेकेंड रीडिंग, जी इज इक्वल टू आर एस, आर इज 7000 माइनस एस, एस इज 150 डिवाइडेड बाय आर, 7000 माइनस एस, व्हाट इज एस, एस इज अगेन सॉरी दिस इज मल्टीप्लीकेशन, माइनस 150, इट कम्स आउट टू बी वाई। आप खुद कैलकुलेट कर लीजिएगा इसकी वैल्यू वाई। देन ई एम एफ, अगेन बैटरी रिमेन्स द सेम, सो ई डिवाइडेड बाय थीटा, नाउ द थीटा इज 24 इंटू आर, R is 7000 plus G, G is Y. In this method, we can calculate the resistance of the galvanometer as well as the figure of merit. I think it is clear to all of you. Thank you, students.